क्या आपने कभी सोचा है कि कोई एरोप्लेन मैक्सिमम कितनी ऊंचाई तक जा सकता है, और अगर वो अपनी लिमिट से भी ऊपर जाए तो क्या होगा? दरअसल एक कमर्शियल एरोप्लेन का सर्विस सीलिंग 42,000 फीट होता है। इसका मतलब वो 42,000 फीट तक सेफली उड़ सकते हैं, और एक फाइटर जेट 50 से 60,000 फीट की ऊंचाई तक सेफली उड़ सकता है। और आज तक सबसे ज्यादा ऊंचाई पे जाने वाला एयरक्राफ्ट एक मॉडिफाइड MiG-25 था, जिसने 1977 में 1,30,000 फीट की ऊंचाई पे जाके रिकॉर्ड बनाया था। और अगर कोई नॉर्मल एयरक्राफ्ट अपने लिमिट से ऊपर जाएगा तो उसकी परफॉर्मेंस काफी डाउन हो जाएगी और उन्हें इंजन फेलियर का भी सामना करना